खून उस हसीना का जब था हुआ, कोई वहां था पहुंच तो गया, लेकिन उसे वो बचा ना सका। रोया था प्यार उसकी बात पर। दास्तां है ये कि जो पहचानता है खून को, वो नौजवान है लौट के आया। कह रही है जिंदगी कातिल, समझ ले उसके सर पे छा चुका है मौत का साया।